الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. قال الله جل وعلا في كتابه اللذيذ وفي فرقانه المجيد: فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم. خيرهم من تعلم القرآن وعلمه. عزیز بچو، اللہ تبارک و تعالیٰ کا لاکھ لاکھ فضل و کرم ہے، احسان ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ لوگوں کو یہاں پہ اس سخت ٹھنڈی میں یہاں پر بھیجا ہے. اللہ رب العزت کی توفیق اور اس کی مدد سے آپ لوگ یہاں پہ آئے ہیں اور اپنی دینی کتابیں پڑھ رہے ہیں، دین و دنیا کا علم حاصل کر رہے ہیں. تو سب سے پہلے آپ کو یہ غور کرنا چاہیے کہ آپ ہی کی عمر کے بہت سارے بچے ہیں اور بہت ساری بچیاں ہیں جو ابھی اپنے گھر میں ہوں گے، اپنے بستر میں ہوں گے، اپنے والدین کے ساتھ، اپنے ممی پاپا کے ساتھ ابھی بستر پہ ہوں گے یا کھیل کود رہے ہوں گے. لیکن اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس بات کی توفیق دی، اللہ تعالیٰ نے آپ کو چنا کہ آپ یہاں پر آئے ہیں اور آپ آ کر کے دین کی باتیں روزانہ پڑھتے ہیں، سیکھتے ہیں. تو ایک بہت ہی اہم اور بنیادی چیز جو آپ کو سمجھنے کی ہے وہ یہ کہ آپ دنیا میں چاہے جو بھی علم حاصل کریں، اسکول میں پڑھیں، کالج میں پڑھیں، اور اللہ تعالیٰ آپ لوگ کو ترقی دے، مزید علم حاصل کریں، لیکن ان تمام چیزوں کے ساتھ جو بنیادی طور پر ایک چیز آپ کو سیکھنی ہے اور یہاں کے امام اور لوگ آپ کو بتاتے ہیں، یہ کتابیں جو یہاں پر آئی ہیں بانٹنے کے لیے، یہ چمن اسلام اور حسن المسلم جو دعا کی کتابیں ہیں، یہ بہت ہی اہم اور اچھی کتابیں ہیں. اس سے آپ اپنا اردو بھی سیکھیں گے اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ پتہ چلے گا کہ اللہ کیا ہے، اللہ رب العزت کی ذات کیا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کون ہیں، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو تھے ان کی زندگی کیسی رہی، آپ کے جو اوپر ایمان لائے جو صحابہ کرام ہیں یا پھر جو اس سے پہلے کے انبیاء کرام ہیں ان کی زندگی کیسی تھی. آپ کو بہت ساری چیزیں ان کتابوں میں پتہ چلیں گی، ہسٹری تاریخ کی باتیں پتہ چلیں گی، بہت سارے جغرافیہ کی باتیں پتہ اس میں چلیں گی آپ کو، اور آپ کو اپنا دین اور اپنا عقیدہ. دین اور عقیدہ سب سے بنیادی چیز یہ ہے عزیز طلبہ، بچے اور بچیوں، کہ ہم دنیا میں چاہے کہیں بھی رہیں، کسی بھی حالت میں رہیں، دکھ میں رہیں یا خوشی میں رہیں، پریشانی میں رہیں یا پھر آرام میں رہیں، اگر کبھی بھی کسی بھی قسم کی کوئی پریشانی آئے تو صرف اور صرف ایک اللہ سے ہی ہمیں مانگنا ہے، ایک اللہ سے. اللہ کے علاوہ اور کسی کے سامنے نہ سر جھکایا جا سکتا ہے اور نہ کسی سے کوئی چیز مانگی جا سکتی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے پیارے نبی نے کہا کہ اگر تمہاری جوتی، جو ہم لوگ جوتا پہنتے ہیں اس میں فیتا لگاتے ہیں نا، جوتے کا جو فیتا ہوتا ہے جسے تسمہ کہتے ہیں، اگر وہ ٹوٹ جائے تو اس کو بھی تم اللہ ہی سے مانگو. تو ہمیں اللہ ہی سے مانگنا چاہیے، لیکن ہوتا کیا ہے کہ انسان اپنے دکھ میں، مصیبت میں، پریشانی میں کبھی کسی پیر کے پاس چلا جاتا ہے، کسی بزرگ کے پاس چلا جاتا ہے، یا آدمی اٹھتے بیٹھتے کبھی علی مشکل کشا کہتا ہے، کبھی یا غوث کا نعرہ لگاتا ہے، کبھی یا خواجہ کہتا ہے. یہ سب شرک کے کلمات ہیں. شرک کا مطلب کیا ہوا؟ کہ کسی کو کسی چیز کا پارٹنر بنا دینا. جیسے آپ میں سے جتنے بھی بچے اور بچیاں ہیں، آپ کے ابو ہیں، وہی آپ کی دیکھ ریکھ کرتے ہیں، کھلاتے ہیں، پلاتے ہیں، کپڑا لتا دیتے ہیں، آپ کی باتیں پوری کرتے ہیں. اب اگر آپ اپنے ابو کے علاوہ محلے کے کسی بھی آدمی کو اگر کہیے کہ آپ بھی ہمارے ابا ہیں، آپ بھی ہمارے ابا ہیں، تو ابو کو کتنا برا لگے گا؟ برا لگے گا کہ نہیں؟ بہت برا لگے گا. کسی کو بھی کہیے سب اماں ہیں ہماری، اماں کو غصہ لگے گا نا کہ بھائی پیدا ہم نے کیا ہے، دیکھ ریکھ ہم کر رہے ہیں، کپڑا لتا ہم دھو رہے ہیں، کھلا رہے ہیں ہم، کھانا ہم پکا رہے ہیں، سب کچھ ہم کر رہے ہیں اور تم کسی اور کو ابا بول رہے ہو. لیکن اگر آپ کسی اور کو اگر ابا بولے، کسی اور کو اپنا
मतलब कि अच्छा अगर आपको ज़रूरत है, मान लीजिए कि कॉपी की ज़रूरत है, कलम की ज़रूरत है, नया जूता चाहिए, नया कपड़ा चाहिए, कोई नया ड्रेस चाहिए, कोई आपके दिल में आई कि ये चीज़ हमको ख़रीदना है, फरमाइश कीजिएगा। फरमाइश किससे कीजिएगा? अब्बा से कीजिएगा ना, अब्बा से, अम्मा से, या जो घर के गार्जियन है आप उनसे कीजिएगा फरमाइश, कि मोहल्ले के किसी दूसरे आदमी से जाकर फरमाइश कीजिएगा। अगर आप जा करके किसी दूसरे से मांगिएगा, अगर वो आपको दे भी दे, दे सकता है, आप जाके कहिए कि हमको बहुत जाड़ा लग रहा है, हमको एक चादर चाहिए, दस्ताना चाहिए, टोपी चाहिए, मोजा चाहिए, कहेगा चलो ठीक है, बच्चा है, मांगा है, दे देते हैं। बहुत सारे लोग हैं दे सकते हैं। आप लेकर के आइएगा, आपके अब्बा पूछेंगे कि ये जो कपड़ा है, ये जो लेके आए हो, कहाँ से लेके आए तुम? बोले वो महल्ले के जो फलाने साहब है ना, चचा है, उनसे हम मांग करके लाए हैं। तो आपके अब्बा को गुस्सा आएगा कि नहीं बताइए? आएगा, आएगा गुस्सा। अब्बा क्या करेंगे? पिटाई करेंगे, डांटेंगे, नाराज होंगे कि नालायक, हमारे रहते हुए हम मौजूद हैं और तुम जाकर के मोहल्ले के किसी पड़ोसी से जाकर के तुम अपना चीज मांग रहा है, अरे तुमको जरूरत था तो हमको क्यों नहीं बोला? बोलेंगे कि नहीं अब्बा? बोलो, बोलेंगे ना, अरे जरूरत था तो हमको काहे नहीं बोला? तुम जाकर के मोहल्ले में बोलेगा, पड़ोसी को बोलेगा, हमको बोलो, क्योंकि हम बैठे हुए हैं देने के लिए। यही मामला किसी हद तक अल्लाह ताला के साथ है। अल्लाह ताला कह रहा है कि हम रिस्क देते हैं, हवा देते हैं, पानी देते हैं, माँ बाप की जो दौलत हमको अता हुई है ये भी अल्लाह ने दिया है। हम जो बैठ के पढ़ रहे हैं, ये मस्जिद है, हम आपके सामने कुछ बात बयान कर रहे हैं, हम एक आलिम दीन है जैसा इन्होंने कहा, तो हर आदमी आलिम भी है और तालिब इल्म भी, हम पढ़ भी रहे हैं, सीख भी रहे हैं। तो वो जो इल्म अल्लाह ने दिया, देने वाला कौन है? अल्लाह है। तो हर चीज अल्लाह देता है। अब इंसान ठीक जैसे कि हम अपने अब्बा को छोड़ के किसी और के पास जाके मांगे, अब्बा को दुख होगा, नाराज होंगे, वैसे ही अल्लाह ताला को नाराज होता है, नाराजगी होती है। अल्लाह कहता है कि तुम मुझसे मांगो, मेरे इख्तियार में सब कुछ है, हम सब देने के लिए तैयार है, मांग के तो देखो। लेकिन आदमी अल्लाह को छोड़ करके किसी पीर के पास चला जाए, किसी मदार पे चला जाए, किसी बाबा के पास चला जाए, तो अल्लाह को गुस्सा आएगा कि नहीं आएगा? ना, जैसे हमारे अब्बा गुस्सा आए थे, तो अल्लाह ताला तो हमारे अब्बा और दुनिया के सारे अब्बा से ज्यादा ताकतवर है, इतना ताकतवर कि उसको हम सोच भी नहीं सकते। वो चाहे तो कह दे कुन, यानी कि हो जा, फयकुन, तो वो चीज हो जाती है, सिर्फ बोलेगा हो जा, हो जाएगा। तो अल्लाह ताला के साथ किसी को शरीक नहीं ठहराना है, अल्लाह ही से मांगना है। आदमी ताबीज बांध ले, धागा बांध ले, गर्दन में ताबीज पहन ले, चाहे उसमें कुरान ही क्यों ना लिखा हो। कुरान जो आप पढ़ रहे हैं उसको पढ़ के समझने के लिए आए, कि पढ़ के हमको अल्लाह का दीन समझना है, उसमें लिखा क्या हुआ है, उसको गर्दन में लटकाने के लिए थोड़ी आया है, नहीं ना आया है। अब आपको मान लीजिए कि कोई आदमी, कोई आप खिलौना खरीदते हैं, उसके अंदर में कभी कभी बच्चे लोग खिलौना लेते हैं ना, उसके अंदर में फाड़ते हैं, स्क्रैच करते हैं, तो उसके अंदर इनाम मिलता है, कुछ ना कुछ खाने पीने का होता है ना सामान, चिप्स है, कुरकुरे है, बहुत सारा उसके अंदर खिलौना निकलता है। आप उसको फाड़ेंगे तब ना खिलौना निकलेगा। तो आप चिप्स का पैकेट खरीद के ले आए, कुरकुरे या जो भी चीज होता है, बहुत सारा क्रैक्स बच्चे खरीदते रहते हैं, उसमें छोटा छोटा खिलौना मिलता है, एक डब्बा आता है, उसको फाड़ते हैं तो उसमें खिलौना निकलता है, चॉकलेट निकलता है। अब आप उसको फाड़िए नहीं, खरीद के ले आइए और अगरबत्ती दिखाइए और खूब अच्छे से फुसफुस लगा के, कपड़ा उपड़ा लगा के उसको रख दीजिए, कहां पर, ऊपर रैक पर रख दीजिए, तो उसके अंदर क्या है आपको क्या पता? तो कोई बेवकूफी लगाएगा, कितना बड़ा बेवकूफ है, फाड़ के देखो अंदर में क्या है। वही हाल है हम लोगों का, कुरान है, अल्लाह ताला उसमें क्या बोले हैं, दीन इस्लाम में क्या है, हमको नहीं पता है। हम कुरान मजीद को क्या कर रहे हैं, लपेट के कपड़ा में, जुजदान में लपेट के, खुशबू में लगा के, अगरबत्ती दिखा के रखे हुए हैं, क्या मतलब है, क्या लिखा हुआ है, कुछ पता ही नहीं। तो हमको जानना है अल्लाह ताला के साथ किसी को शरीक नहीं करना। शरीक का मतलब अल्लाह के अलावा किसी और से मांगना, सिर्फ अल्लाह से मांगना, एक बात, तब हम मुसलमान कहलाएंगे। और दूसरी चीज, अब अल्लाह की बात कैसे माने, तो अल्लाह ताला का हुक्म क्या है ये कौन बताएगा? रसूलुल्लाह बताएंगे, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे नबी, वही बताएंगे। अल्लाह ने उनको इसीलिए भेजा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाइए और बताइए कि हम अपने बंदों से ये चाहते हैं, मेरी मर्जी ये है। तो अल्लाह की मर्जी कौन बताएगा? रसूल बताएंगे, अल्लाह ये चाहता है, अल्लाह चाहता है कि ऐसे उठो, ऐसे बैठो, ऐसे खाओ, ऐसे पियो, ऐसे नमाज पढ़ो, ऐसे रोजा रखो, बताया कौन? रसूल बताए। तो अब हमको दीन किससे सीखना है? अल्लाह की किताब से और रसूल की हदीस से। जो रसूल बता के चले गए, अब तो रसूल दुनिया में है नहीं, रसूल जो बताए हदीस में लिखा हुआ है, तो हमको देखना है। कोई भी आदमी कह देगा नमाज ऐसे पढ़ो, रोजा ऐसे रखना है, फला काम ऐसे करना है, कौवा अगर बोल रहा है काए काए तो इसका मतलब मेहमान आएगा, आंख में खुजली हो रहा है तो इसका मतलब पैसा आएगा, गलत बात है।
कहीं कुछ नहीं लिखा हुआ है। बिल्ली सामने से रास्ता से गुजर गई तो लोग कहते हैं कि भाई एक्सीडेंट हो जाएगा, दिन खराब हो गया, यात्रा खराब हो गया। दुकानदार है, बिजनेस कर रहा है, सुबह सुबह कोई आदमी आया उधार मांगने के लिए तो कहता है भोनी नहीं हुआ है, दुकान के ऊपर में न जाने क्या क्या आविष आविष लटका के रखते हैं कि उससे बरकत होगा। गलत बात, ये सब शिर्क है। रसूल जो बोले हैं उन्हीं की बात मानना है। अब हम आपको बोल दें कि रसूल ने ऐसा कहा, आप क्या कहिएगा? आप कहिएगा कि आप बताइए कि रसूल ने कहा है तो कहाँ है? बुखारी शरीफ में, मुस्लिम शरीफ में, नबी की जो हदीस की किताबें हैं बहुत सारी जिसमें नबी की हदीस लिखी हुई है, आप पूछिए कि कहाँ लिखा हुआ है। आप बीमार पड़ते हैं, कोई भी आदमी आए और कहे कि वाला दवाई खा लो, पुड़िया में बांध के दे दे, आप खाइएगा? नहीं ना खाइएगा। कहेगा डॉक्टर साहब बोलेंगे तब खाएंगे, हो सकता है जहर हो। कोई भी आदमी बोले कि अरे बीमार है बउआ, बोले हाँ, बोले देख ना पेड़ के नीचे रोड के किनारे वाला पेड़ है, जा पत्ता तोड़ के खा ले ठीक हो जाएगा। खाओगे नहीं खाओगे? क्या पता, खाली पत्ता तुम्हारे खाने से हम क्यों खाएंगे? हाँ, कोई डॉक्टर कोई हकीम बताएगा जो जानकार है तब उसकी बात मानेंगे। तो कुरान हदीस की जानकारी आलिमों को है, उलमा को है। आलिम से पूछ करके अमल कीजिए जो कुरान और हदीस की बात बताए, अपने घर की बात ना बताए। और उससे पूछिए कि कहाँ लिखा हुआ है, अगर गड़बड़ बताए तो पूछिए। तो हम मुसलमान कब रहेंगे? अल्लाह की बात मानेंगे, अल्लाह से मांगेंगे और रसूल के तरीके पर चलेंगे। रसूल से भी नहीं मांग सकते हैं, रसूल भी अल्लाह के बंदे हैं, वो अल्लाह नहीं है। रसूल को भी प्रॉब्लम अगर दुनिया में होती थी तो रसूल किसे मांगते थे? किसे मांगते थे? अल्लाह से मांगते थे, या अल्लाह मेरी मदद कर रसूल कहते थे, ऐ अल्लाह मेरी मदद कीजिए। तो अल्लाह से मदद रसूल भी मांगे, हम भी मांगेंगे। और रसूल आए थे दुनिया में ही बताने के लिए। तो हम यही जो दिन में यहाँ आए हैं, जो सीख रहे हैं, हर हालत में अल्लाह से मांगना है, अल्लाह के अलावा किसी से नहीं मांगना, कोई नहीं दे सकता है। दुनिया में जिस चीज से मांगा जाता है सब अल्लाह का मोहताज है। और तरीका किसका मानना है? इबादत अल्लाह की, तरीका रसूल का। तो आप लोग बहुत खुशी की बात यहाँ आए हैं, पढ़ लिख रहे हैं, तो अब जो है हाँ हाँ बहुत अच्छी चीज है, जैसे देखिए बहुत अच्छी बात बताया। बहुत सारी बातें ध्यान में आदमी की नहीं रहती है, माशरे के अंदर बहुत सारी समाज में बुराई है। अब एक बात समझिए, अल्लाह ताला ने कहा कि बुत मत पूजो, बोले ना अल्लाह ताला कुरान में, हम लोग मुसलमान है बुत नहीं पूछते हैं, चाहे वो गैर मुस्लिम बुत बनाए चाहे मुसलमान बुत बनाए। मुसलमान भी बुत बनाता है, किसी कब्र को बुत बना दिया, कोई चीज बना दिया, कहीं ताजिया है, ये फलाना है, अब जाकर के उसमें धागा बांध रहा है, उसके सामने सर झुका रहा है, मन्नत मांग रहा है, न जाने क्या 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 करता रहता है, शिर्क का काम कर रहा है, हराम है। अब जो शिर्क का काम शुरू से लोग करते हैं तो क्या करते हैं मालूम? मेला लगाते हैं, उसमें लेमन जूस बिकता है, चॉकलेट बिकता है, और सिंघारा, समोसा, चाट, पकौड़ा, अच्छा अच्छा कपड़ा, खिलौना, ढेर सारा मेला लगता है। क्यों? वो शैतान लगवाता है ताकि लोग उस मेले में, छोटे छोटे बच्चे आए सामान खरीदे, बड़े लोग तो खिलौना खरीदेंगे नहीं, हम लोग क्या करेंगे खिलौना लेके, खिलौना तो खेल लिए जब आप कितने बड़े थे। तो छोटे छोटे बच्चे आएंगे, खिलौना खरीदेंगे, चॉकलेट खरीदेंगे, और शिर्क जो हो रहा है, बुत परस्ती जो हो रही है, उरुस निवार नजर न्यास का जो मेला लगा है, वहां जाएंगे और उसको देखेंगे और देख करके कहेंगे आ हा हा कितनी अच्छी मूर्ति है, कितना अच्छा पंडाल है, कितना अच्छा ताजिया है, कितना अच्छा चादर है। यही शिर्क। अल्लाह ताला ने कुरान में कहा है तआवनु अलल बिर्रि वत्तक्वा, ऐ मुसलमानों नेकी के काम में, भलाई के काम में एक दूसरे का हेल्प करो, ताउन करो, मदद करो। वला तआवनु अलल इस्मि वल उदवान, और बेहयाई के काम में, बुराई के काम में, शिर्क के काम में एक दूसरे का मदद ना करो। और मेला ठेला, बुत परस्ती, नजर न्याज, उरुस, मेला ताजिया, ये सब का जो मेला लगता है ये भी क्या है? सबसे बड़ी बुराई है, शिर्क है। वहां पर सिर्फ शिर्क होता है, अल्लाह को छोड़ के या हसन, या हुसैन, या खाजा, या फोला, या का जो लफ्ज है किसके लिए कहा जाता है जानते हैं? जिंदा के लिए। जैसे कि मान लीजिए कि मौलाना साहब हैं, इनका नाम शमीम है, हम कहते हैं या शमीम तान, ऐ शमीम साहब यहाँ आइए, लेकिन जब ये मर जाएंगे तो हम इनको या नहीं कह सकते। अरबी जबान में या का मतलब जिंदे को या के जरिए पुकारा जाता है, मुर्दे को नहीं पुकारा जाता। अल्लाह के जो नेक बंदे थे दुनिया से चले गए, अब हम जो मेला में जाते हैं तो हम जाके क्या कर रहे हैं?
मेला वाले का सपोर्ट कर रहे हैं, हेल्प कर रहे हैं। कैसे? हम जाएंगे तभी ना मेला लगेगा, जाएंगे नहीं करेंगे तो मेला फुस खत्म, नहीं जाएंगे ना कोई सामान बिकेगा ना कोई खरीदने वाला रहेगा। तो जाना भी हराम है, गलत चीज है। अब जैसे आपके सामने कोई कहे कि बड़े पीर साहब के नाम का फातिया हुआ है, बउआ मिठाई खा ना, बड़े पीर साहब के नाम का फातिया हराम, मिठाई खाना भी हराम, नहीं खा सकते। गैरुल्लाह के नाम का नजर न्याज दुरुस्त नहीं है। अब कहेगा खाइए लेंगे तो क्या होइए, नहीं नहीं खाना है, खाना नहीं है। खाएंगे तब भी हम उतने ही गुनाहगार हो जाएंगे जितना के फातिया करने वाला गुनाहगार है। ठीक है, हम बोल देते हैं लोग मर गया मरदूद, फातिया ना दरूद, वहाबी है। गलत बात है ये सब। लोग सही दीन पे चलने वाले को अलग अलग नाम से पुकारते हैं, बदनाम करते हैं, तो उससे हमको डरना नहीं है, बल्कि हमको अल्लाह और उसके रसूल के बताए गए तरीके पे चलना है। मेला ठेला नजर न्याज फातिया इन तमाम चीजों के अंदर ना शरीक होना है, ना शामिल होना है, ना किसी को शामिल होने से मतलब रोकना भी है दूसरे को। कोई आपकी सहेली है, कोई आपका भाई है, दोस्त है, उसको बोलिए कि अरे मत जाओ, ये सब मत करो। तो मेरे ख्याल से बहुत लंबी बात हो गई, आप लोगों को बात समझ में आई कि नहीं? तो इसीलिए यहां पर आई है, पढ़ रही है, आप लोग पढ़ रहे हैं, बच्चे बच्चियां हैं, अपना दीन समझिए। आज यहाँ पढ़ रहा है, कल हो सकता है कि किसी वजह से आप कहीं और चले जाइए या बड़े हो जाइए, कहीं भी जाइए, कोई नहीं करना है शिर्क। अब जैसे बहुत सारे लोग हैं, स्कूल है, स्कूल में प्रोग्राम होता है, जैसे स्कूल में प्रोग्राम होता है ना, अब प्रोग्राम के साथी लोग बोलेगा वाह वाह, अरे तुम तो फलाना बन गए हनुमान, कितना अच्छा लग रहा है। लेकिन एक मुसलमान के लिए ये चीज ना, वो लोग अपने मजहब के एतबार से करें, वो जाने, उनका ईमान जाने, लेकिन हम मुसलमान हैं, हमको ऐसा कोई काम नहीं करना है कि अल्लाह ताला नाराज हो जाए। अल्लाह नाराज हो जाएगा, आपको 10 तरह की बीमारी दे देगा, परेशान हो जाएंगे, कुछ नहीं कर सकेंगे, बीमारी हो गया, अब्बा ला के दवा खिलाते रहेंगे, सही नहीं होगा, क्योंकि अल्लाह नाराज हो गया है। आप जो याद कीजिएगा इम्तिहान में, अल्लाह ताला भुला देगा, दिमाग में रहने नहीं करेगा, फेल कर जाइएगा, जाहिर अंगूठा छाप। क्यों? इसलिए कि अल्लाह ताला को आप नाराज कर दिए ना। अल्लाह को खुश कीजिएगा, अल्लाह ताला दुनिया में तरक्की देगा। अल्लाह को नाराज कीजिएगा, अगर अल्लाह नाराज हो गया तो दुनिया में कहीं कोई चैन सुकून नहीं मिलेगा। तो हम उम्मीद करते हैं कि मेरी बात आप लोगों को समझ में आई होगी, और आप लोग इस पर अमल कीजिए। अल्लाह ताला हम लोगों को अपने दीन पर कायम रखे, और जब तक हम जिंदा रहें, इस्लाम पे जिंदा रहें, हमारा खात्मा हो तो ईमान पर हो। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।